पुढचा एस आय टी कामाला लागलेली आहे महत्वाचा विषय फक्त सरकारी वकिलाचा होता सरकारी वकिलाचं जे पत्र दिलेलं आहे त्याच्यावरती साहेबाची इन्व्हेस्टमेंट झाली ते पत्र मूळ झालेलं आहे आणि आज किंवा उद्या ते कन्सेंट तारखा पाहून कन्सेंट देतो म्हणाले उज्ज्वल निकम साहेब खूप मोठे विविध असल्यामुळं या ठिकाणी एक दोन दिवस तर शंभर टक्के लागतील परंतु साहेबांनी सुद्धा या ठिकाणी स्वतः फोन करून त्यांना विनंती केलेली आहे की मसाजोगच्या प्रकरणामध्ये आपणच सरकारी वकील राहावं अशा प्रकारची विनंती केली आणि ती आता मान्य होणार उज्ज्वल निकम साहेब संतोष देशमुख जो फोन का मामला है इसके अभियोक्ता की मांग मैंने सीएम साहब को की थी उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट भी हो चुका है वो तो फाइल अभी नीचे गई है और खुद सीएम साहब ने फोन लगा के उनको कंसेंट देने के लिए विनती की है वो आज शाम तक या कल तक उनकी डेट्स देख के बताएंगे कंसेंट देंगे फिर आज तो फ्राइडे है कल तो सैटरडे और संडे मंडे तक ये ऑर्डर निकल जाएगा ऐसा विश्वास है अगर आप लोग लगातार मांग कर रहे हैं कि जब तक मामले की जांच चल रही है तब तक धनंजय मुंडे अपने मंत्री के पद से इस्तीफा देकर बाहर रहे लेकिन धनंजय मुंडे कहते हैं कि मैं कोई आरोपी नहीं हूँ मैं इस घटना से संबंध नहीं है तो मैं, मैं, मैं अभी तक मैंने खुद ने मांग नहीं की उनके ही एनसीपी के एमएलए हैं प्रकाश सोलंके प्रकाश सोलंके जी ने ये मांग की है आप उस, ये सवाल उनसे पूछे आरोपियों को, जो दिया जा रहा, को नहीं नहीं नहीं, दिया नहीं जा रहा। ये क्या है कोई कुछ भी लोग कहीं बोलते हैं पुलिस आई होंगी कुछ अभी सीएम साहब ने उसका उत्तर दिया है उसके ऊपर मैं नहीं बोल सकता जबरसा है हाँ आता हे बघा त्यांचा संबंध आहे का नाही अजून इन्क्वायरी सुरू व्हायची इन्क्वायरी सुरू झाल्याच्या नंतर या दरम्यानच्या कालावधीमध्ये तुम्ही दर जर काही आदेश दिला असेल यांचं काय बोलणं झालंय हे तपासल्याच्या नंतरच त्या ठिकाणी कळेल ना आत्ताच माझा संबंध नाही असं कसा होईल अजून इन्व्हेस्टिगेशन होऊ द्या इन्वेस्टिगेशन के नंतर क्या बात निर्णय ने जिस गाड़ी को देखी गई ये अजीत दादा को पूछे आप क्योंकि कौन सी गाड़ी अपने का, काफिले में लेनी है कौन सी नहीं है इसका तारतम्य अजीत दादा क्या मालूम उनके नीचे के जो शागिर्द है उन शागिर्दों को पूछना चाहिए अब ये भी बताया जा रहा है कि इस वाल्मीकि कराड़ पूरा मामला है उसके बाद धनंजय मुंडे कैबिनेट से आउट हो गए और ये मेरे को नहीं लगता ऐसा कैसा किसी का डिमांड नहीं है जिसका डिमांड है आप उनको पूछे नहीं माला नहीं वाटत वी आई पी ट्रीटमेंट देते वावड़ा ओढ़त आता कि आसे ट्रीटमेंट दे ले तसे माला नहीं वाटत चर्चा ये चल रही है कि धनंजय मुंडे बाहर हो गए और में अंदर आएंगे। अभी वो उनका और उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय दादा है वो उनका सवाल है मेरे को लगता है ये सवाल मत पूछे खाली संतोष देशमुख के ऊपर सवाल पूछे मैं अजुन तरी मानले नहीं की धनंजय मुंडे या प्रकरणत आरोपी है कराडांचा मात्र शंभर टक्के नाईन्टी नाईन पॉईंट नाईन्टी नाईन पर्सेंट कराडांची इन्वॉल्वमेंट याच्यात आहे हे कराडांच्या आदेशावरच झालेलं आहे सगळं हे मागणी त्यांच्या प्रकाश सोळंकेची आहे आपण प्रकाश सोळंक्यांना विचारा ओके